डीटीएच एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में कार टैप है। अगर पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें। आज हमारे पास में एक कार टैप है। कार टैप के अंदर प्रॉब्लम देखो, सप्लाई आ रही है लेकिन इसकी साउंड बिल्कुल बाहर नहीं आ रही है, तो इसको चेक करेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें। ये LG 4440 का किट है, इसके अंदर चेक करेंगे कि इसमें वास्तव में आईसी गई या क्या है। इसके अंदर सप्लाई चालू है, एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मीटर पे यानी वोल्टेज इसके ड्रॉप कर रहे हैं। 12 वोल्ट की जगह ये देखो ड्रॉप कर रही है, यानी इसके अंदर कोई प्रॉब्लम है। इसको एक बार खोल देता हूँ मैं इसको फटाफट, थोड़ा सा समय लगेगा। इसको मैंने खोल दी है। इसके अंदर आईसी का क्या प्रॉब्लम इश्यू है। आईसी फूटी तो नहीं है, लेकिन तो भी ये सेट बंद है। कोई लीकेज नहीं है, फूटी नहीं है, लेकिन आवाज़ नहीं निकल रही है। इसमें कोई वायरिंग का भी इशू नहीं है कि वो वायरिंग कोई ख़राब है। एक बार इसको बाहर निकाल के चेक करेंगे। एक बार मैं इसकी आईसी को बाहर निकाल देता हूँ। पहले ये वायर है उसको निकाल देता हूँ। आपको याद रखना है कहाँ से वायर खोला है, वापस कनेक्शन करने में थोड़ा इजी रहेगा। आईसी मैंने एक बार बाहर निकाल देता हूँ पूरा कंप्लीट ही। एक आईसी ये निकाल दी है। LG 4440 आईसी लगी हुई है, दूसरी आईसी भी निकाल देता हूँ। अगर आप पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें। वो दोनों आईसी ख़राब थी, इसको मैं नया लगा दूंगा। LG 4440 है, इसको नई इंस्टॉल कर देते हैं। ये ऐसी है, यहाँ से देखो लीकेज है, एक ऊपर की साइड से लीकेज हो गई है। आईसी का इस बात का ध्यान रखें उल्टी नहीं लगे। पहले आप निकालते वो उसी सेम कंडीशन में लगाना है आपको, नहीं तो आपकी आईसी डैमेज हो जाएगी। वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपको सही से जानकारी मिल पाएगी। नए टेक्नीशियन ज़रूर देखें आप, जो पुराने टेक्नीशियन हैं उनको सब पता है। थोड़ा सा हल्का सा बाहर निकलना है ताकि वापस वहाँ पे बेंड करने में इजी रहेगा। वीडियो को आप ध्यान से देखें कैसे सोल्डिंग की जाती है। आप प्रॉपर रूप से सोल्डिंग करना है आपको। कभी पिन टूटे नहीं, वो आपस में पिन मिले नहीं, इस बात का ध्यान रखें आप। क्योंकि आपस में मिल गई तो भी प्रॉब्लम है, अगर पिन टूट गई तो आपकी साउंड नहीं आएगी। इसके लिए साफ सुथरा एकदम कंप्लीट सोल्डिंग करनी है आपको। वीडियो को आप पूरा देखें, थोड़ा समय लग सकता है, फटाफट हो जाएगा, कोई है नहीं, इतना टाइम नहीं लगता है। अगर आपके पास में भी आपके टैप रिकॉर्डर का ये कार टैप का कोई प्रॉब्लम हो तो आईसी आप आसानी से लगा सकते हो। कैसे लगाई जाती है आप देख रहे हो। ये हल्का सा थोड़ी सी बाहर निकालनी है आईसी को, ताकि हम लोग सही तरीके से सोल्डिंग कर लेते हैं। दोनों आईसी एक साथ में सोल्डिंग कर लेता हूँ मैं। आप हमारे साथ बने रहे हो, वीडियो को पूरा देखें। आराम से सोल्डिंग हो जाती है। सोल्डिंग वायर है वो हाई क्वालिटी का उपयोग में लेना है आपको, ताकि काम करने में थोड़ा इजी रहता है। लो क्वालिटी में प्रॉब्लम भी होती हैं, ऐसे जो कंपनी बनाती है उसमें लो क्वालिटी होती है। आप सोल्डिंग खोलोगे उस टाइम में बहुत प्रॉब्लम होती है। आप हमारे साथ बने रहे और वीडियो को पूरा देखें। ये LG 4440 का किट है, जो ये लमसम में सभी गाड़ियों के अंदर, ये सेट के अंदर ये लगी होती हैं। पहले भी बहुत
इस टाइप की टेपें आती थी, अभी कम हो गई है ये। आप इसको व्यवस्थित इसको बेंड कर लें और इसके ऊपर हीट सिंक लगानी है, इसके सही सेंटर मिला दें ताकि आपको इसको कसने में प्रॉब्लम नहीं हो। अगर आपके पास वो हीट सिंक के पेस्ट हो तो पेस्ट लगा देना है आपको, और यहाँ से स्क्रू लगा देना है। इजीली काम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हर कोई कर सकता है इसमें। ये हमारे सेट की फिटिंग होगी। अभी एक बार वापस ये कनेक्शन कर लेता हूँ। कनेक्शन जैसे खोला था वैसे ही आपको लगाना है, फिर इसको सेट को ऑन करेंगे। एक बार इसको वापस सप्लाई दे देता हूँ मैं। सप्लाई आ गई है, हमारा सेट कंप्लीट है। दोनों सेट मैंने चेक कर लिया है। ये मैंने कल ही बनाया था, इसको वोल्टेज किया कि ये 18 वोल्ट निकल रहा था, तो इसको कम तेज अपनी मर्जी का हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। इसको 12 वोल्ट डीसी इनपुट है, और LG 44 की ऐसी लगी हुई है। ये दोनों ऐसी मैंने चेंज की है। इतने टाइम हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पुनः आपका खूब खूब आभार।